नमस्कार प्रिय होमिओपाथ बंधुगण होमिओ हिलिंग्स पक्षर प्रस्तुत यही भिडियो आम काशर केतक दुर्मूल्य टिप्स बा सूत्र आलोचना करवा। यार उद्देश्य होची सूत्र बा टिप्स गुड़िक अवलंबन में आम सठिक औषध निर्वाचन करी काश द्वारा पीड़ित विरक्तिकर अवस्था रोगी को तुरंत आराम दे परिबा। आसंतु आरंभ करवा। आम खूब सर्टकट रे टू दी पॉइंट यही आलोचना करवा। देखिए रोगी खं करी थरे काशे कफ इन वन पारोक्सिजम। औषध है कालकेरिया कार्ब। एठी कालकेरिया कार्ब हूँ सिंगल औषध। पारोक्सिजम अर्थ है आवेग बा उच्छ्वास हठात खेपे खेपे देखा देवा। लक्ष्य करेंगे यहीपरी कालकेरिया गोटे थर काशिब। एबे आसंतु दुई थर काशिबा। रोगी दुईटी पारोक्सिजम रे काशे जेमती ताहले औषध है पल्सेटिला किंबा मार्शल। एबे पल्सेटिला एवं मार्शल भितर आम जो तफात देखा, पल्सेटिला हूँ तृषाहीन और मार्शल हूँ थास्टी इन स्पाइट ऑफ मॉइस्ट टंग। एबे आसंतु देखिबा तीनिटी पारोक्सिजम काशा। एथिपाई औषध कौन? एथिपाई औषध होउचंती क्यूप्रमेट किंबा स्टानोमेट। तेबे तफात करिवे केमिति? क्यूप्रम काशरे गर्गलिंग साउंड थाए। बोतल रु पानी ढालिले जेमिति बा डब डब शुभे एहार काश सेहीपरि। कष्टिकम परी ठंडा पानी पीले क्यूप्रम काश आराम हुए। हुपिंग काशरे श्वासरुद्ध हुए, से कथा कही पारे ना। किंतु स्टानम मध्य क्यूप्रम परी सेहीपरि 3 पारोक्सिजम काश देखा दिए। मात्र यार छाती रे भीषण दुर्बलता होउची यार गोटे आउटस्टैंडिंग लक्षण। काशिबा समय रे रोगी छाती को चिपी धरे, एते दुर्बल जे से कथा कही पारे ना। आउ छाती रे चाप देले ताको आराम लगे। ये गला गोटे पारोक्सिजम, दुईटी पारोक्सिजम बा तीनिटी पारोक्सिजम औषध। किंतु बेले बेले देखा जाए जे काश गोटे पर गोटे पारोक्सिजम लगी रहे। थरे काशिले आउ थर तार काश ताको फुर्सत दिए ना। जेमती रोगी काशे एपरी काशरे आमे दुईटी औषध देखि परिबा। से होउछ कोरालियम रुब्रम और ड्रसेरा। कोरालियम रुब्रम कंटिन्यूअस हिस्टेरिकल कफ, feels suffocated and greatly exhausted after whooping cough. Great sensitiveness of air passages, feels cold on deep inspiration, worse in open air. ड्रसेरार काश सेहीपरि ता परक लगी रुहे। रोगी निश्वास नेबाकू फुर्सत पाए ना, काशी काशी बेदम हो जाए एवं खूब मोटा एवं अर्थालिया लाल बांति हेले तार जाई निश्वास घर थारे। कोरालियम थंडार वृद्धि होता बेले ड्रसेरा उष्मतार वृद्धि हुए। पीवा, हसवा, कांदिबा, कथा कहवा और मध्यरात्र पर यार वृद्धि देखा दिए। शायित अवस्था यार वृद्धि हुए। एणु लक्षण अच्छी कॉन्स्टेंट टिकलिंग कफ इन चिल्ड्रन बिगिन्स as soon as head touches pillow at night। एथिरे बेलाडोना, हाइपोथैलेमस एवं र्यूमेटस मध्य अंतर्भुक्त। एहीपरि औषध गुड़िकर चारित्रिक लक्षण और सेमानकर ह्रास वृद्धि गुड़ी को आमको सेमानक मध्य थिबा तफात को बारी सठिक औषध निर्वाचन करने सहायक होता है। कोराइजार रंग जदि येलो बा येलोइश ग्रीन होता है तेबे आमे पल्सेटिला, मार्शल, कालीसल्फ किंबा हाइड्रेटिस प्रभृति औषध व्यवहार कर। एकोनाइट, बेलाडोना, ब्रायोनिया, रस्टक्स, डलकामारा प्रभृति अनेक औषध मध्य लक्षण सादृश्य आमे व्यवहार करिपरिबा। एथिपूर्वरु होमिओ हिलिंग्स चैनल रे सर्दी काशर होमिओ उपचार शिरोनाम रे एक वीडियो अपलोड होईछि। सेठी को जदि आपण माने देखि नथांती तेबे ताकू देखिबा को आपण मानकू अनुरोध। बंधुगण, एहीपरि आलोचना जदि आपण मानकू भल लागु थाए तेबे
ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଲାଇକ୍ ସେୟାର ଓ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବା ସଙ୍ଗେ ସଙ୍ଗେ ଆପଣଙ୍କର ସୁଚିନ୍ତିତ ମତାମତ ଜଣାଇବାକୁ ଅନୁରୋଧ। ଫଳତଃ ଆପଣମାନଙ୍କର ବନ୍ଧୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ସହଯୋଗରେ ହୋମିଓପାଥି ପରି ଏକ ମହାନ ବିଜ୍ଞାନର ମାନବ କଲ୍ୟାଣ ପାଇଁ ଆମେମାନେ ସଦୁପଯୋଗ କରିପାରିବା। ଆଜି ଏଇଠି ରହୁଛି। ଧନ୍ୟବାଦ। ନମସ୍କାର।